Good morning, students. Welcome to Study From Home. And today we are continuing our chapter. This is Business Studies Chapter 1, Nature and Significance of Management, Part 2. So till now in this chapter, we have finished what is management and why management is required in a business or a firm. And what are the features or characteristics of management? Some of them were pervasive. Some of them were continuity, some of them were dynamic, and all the major features we have discussed yesterday in the previous video, it is given on YouTube. Today we are starting our next topic, objectives of management. Up, what is the meaning of term objective? Before going into the features, before going into any of the things or case studies or any practical approach of this chapter, we'll have to understand objective means hum jo kaam kar rahe hain us kaam ko karne ka matlab kya hai, ya end of the day what result we want to achieve. So objectives we can classify into three types. Business ki requirement ke according, business ke goal ke according, hum management ke objective ko teen parts mein classify karte hain. And those three parts are: one is social objective, second personal objective, and third is organizational objective. So let's discuss all these objectives in a broad manner in next slide. So the very first thing that we are going to study is organizational objective. Now, meaning of term organizational means what is the sole purpose for your organization? What is the sole purpose of your institution? I think that these things also we have discussed in the previous class. The very first point in the organizational objective is given survival. Your business doesn't have a point if you don't have survival in the market. आपने बिजनेस आज शुरू किया कल बंद कर दिया, आपने एक साल बाद शुरू किया बंद कर दिया, then it is not a good business, it is not the fruitful business. For to make fruitful business, what you'll have to do, you will have to make your business survive in the market. हम इंडिया के कुछ बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट को उठा के देख लेते हैं. टाटा जमशेद जी नुसरवान जी टाटा ने कुछ 1890 के आसपास टाटा की नींव रखी थी. अंबानी धीरू भाई अंबानी बिड़ला घनश्याम दास बिड़ला, ये इंडिया के बड़े बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट हैं जो पिछले 100 सालों से दे आर सर्वाइविंग इन द मार्केट फॉर मोर देन 150 इयर्स. सो बिजनेस सर्वाइविंग इन द मार्केट इज द मोस्ट क्रूशियल पॉइंट व्हेन वी टॉक अबाउट द मैनेजमेंट. योर मैनेजमेंट मस्ट फोकस टुवर्ड्स द सर्वाइवल ऑफ योर बिजनेस. इफ यू आर नॉट सर्वाइविंग इन द मार्केट, यू आर अर्निंग प्रॉफिट जस्ट फॉर अ डे ऑफ फॉर अ शॉर्ट स्पैन ऑफ टाइम, दैट वी कैन नॉट क्लासिफाई दैट इनटू अ फ्रूटफुल बिजनेस. फॉर द फ्रूटफुल बिजनेस वी विल हैव टू सर्वाइव इन द मार्केट. Up, along with the survival, the very next point states about the profit. Profit, there is no point if we are not earning the profit in the business. आप दिन भर काम करें उसके बदले में आपको उसका incentive ना मिले ना, आपकी काम करने की इच्छा खत्म हो जाएगी. बिजनेस इज एन इकोनॉमिक एक्टिविटी, ये पॉइंट हम ऑलरेडी पहले कंसिडर कर चुके हैं. हम चीज़ों को कोरिलेशन के साथ पढ़ रहे हैं. इफ़ यू गाइज वुड मैनेज टू कोरिलेट थिंग्स फ्रॉम योर प्रीवियस स्टैंडर्ड, देन दीज थिंग द कॉन्सेप्ट विल बी मच क्लियर टू यू. सो वेरी सेकेंड थिंग इन द ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव इज प्रॉफिट, दैट यू हैव टू अर्न एट लीस्ट योर डिजायरेबल प्रॉफिट अमाउंट, सो यू वुड डिजायर टू कंटिन्यू योर बिजनेस. इफ यू विल नॉट एबल टू अर्न that you won't be interested for the long time and you will continue that business. The third point is growth. Growth means that you don't want your business to struggle on the same level. The graph of the growth of business must be upper, not lower. आपका ग्राफ हमेशा बिजनेस की ग्रोथ का अपर होना चाहिए, लोअर नहीं होना चाहिए. यानी आज इस साल में 2020 में आप बिजनेस स्टार्ट करते हैं एंड आपके बिजनेस का प्रॉफिट 10 लाख रुपए होता है, तो डेफिनेटली 2021 के फाइनेंशियल ईयर में आप अपने बिजनेस को चाहे 10 लाख एक रुपए रखें, आप ग्रोथ ही चाहेंगे. अगर कंटिन्यूटी में, अगेन मैं सेम चीज कह रहा हूँ, बिजनेसमैन लूज इट्स इंटरेस्ट. बिजनेसमैन अपना इंटरेस्ट लूज कर देता है जब उसमें नई ग्रोथ नहीं होती, और हर साल कितने ही बिजनेस बंद होते हैं इन कंटिन्यू इन इस
ग्रोथ के नहीं होने की वजह से. तो थिंग वी डिस्कस हियर इज द ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स. अंडर द ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव्स वी डिस्कस अबाउट द सर्वाइवल ऑफ योर फर्म, आफ्टर दैट प्रॉफिट ऑफ योर फर्म एंड द ग्रोथ ऑफ योर फर्म. ऑल दीज थ्री फैक्टर्स टुगेदर आर इंक्लूडेड इन द ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव. ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव मीन्स वैन यू स्टार्ट द बिजनेस दैट दीज थ्री पॉइंट्स आर द बेसिक प्रायोरिटी ऑफ योर बिजनेस. यू हैव टू टेक केयर ऑफ दिस बिजनेस in terms of organizational objectives. Let's move to our another slide. Second one is social objective. I don't think so that you guys are not aware about the term. What is the meaning of social objective here? A social objective is a factor that we are studying, we are solving in our case studies from the previous standard, from the 11th standard. Social objective means responsibility of our firm towards the society. हम business को profit motive से नहीं चला सकते, केवल और केवल profit motive से हम business को run नहीं कर सकते. हमें profit के साथ साथ अपनी society के लिए भी responsible होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है. And if your business is not socially responsible, then you will not make market standing in a better way, in the effective way. So some of the points are given here. Let us discuss those along with the examples. The very first thing that a business does that provides the employment in the market, that provides employment to the locality or the society. Employment, देखिए economics के student हैं आप लोग, तो आपको already आप एक चीज से already introduced हैं, factor income and factor of production. अब फैक्टर इनकम और फैक्टर इनकम एंड फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन. अब सोसाइटी में दो सेक्टर होते हैं, एक हाउस होल्ड सेक्टर होता है, प्रोडक्शन सेक्टर होता है. हाउस होल्ड सेक्टर प्रोवाइड कराता है फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन किसको, प्रोड्यूसर को. एंड उन फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन के बदले हाउस होल्ड सेक्टर को फैक्टर पेमेंट देने का काम करते हैं आपके प्रोडक्शन सेक्टर. जब ये लोग एम्प्लॉयमेंट प्रोवाइड नहीं कराएंगे तो आपका बिजनेस रन कैसे होगा. तो डेफिनेटली सबसे पहला जो पॉइंट हम देखते हैं वो है द वेरी फर्स्ट पॉइंट दैट वी आर गोइंग टू स्टडी अंडर द सोशल ऑब्जेक्टिव, दैट इज द एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज टू द सोसाइटी एंड द नीडी सेक्शन ऑफ सोसाइटीज. आफ्टर दैट टुवर्ड्स योर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सोसाइटी, बिजनेस ऑल्सो प्रोवाइड्स बेसिक एमिनिटीज, यानी कि बेसिक फैसिलिटीज. एमिनिटीज का मतलब होता है फैसिलिटीज, स्कूल हो गया, पढ़ने के लिए होम हो गए, ऐसे कुछ एम्प्लॉयज़ के छोटे छोटे बच्चे होते हैं तो उनके लिए किंडरगार्टन स्कूल्स ओपन कर दिए, या फिर चाइल्ड डे केयर ओपन कर दिया. तो ये भी बिजनेस का क्या है, ये भी बिजनेस की सोशल ऑब्जेक्टिव के अंदर आता है. ठीक है, अब फायदा क्या है सोशल ऑब्जेक्टिव्स को फॉलो करने का. द वेरी मेन बेनिफिट टू फॉलो दीज सोशल ऑब्जेक्टिव इज दैट, पहली चीज इसकी वजह से आपका नाम हो रहा है, आपकी फ्री में एडवर्टाइजिंग हो रही है, और दूसरी चीज आपकी मार्केट स्टैंडिंग एंड सर्वाइवल को मेंटेन रखने में ये बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है. एंड द थर्ड पॉइंट इज एनवायरमेंटल फ्रेंडली. आप अपनी बिजनेस एक्टिविटी को करें इस तरीके से दैट यू वॉन्ट हर्ट द एनवायरमेंट, बिकॉज इफ यू आर हर्टिंग द एनवायरमेंट नॉट ओनली यू आर वॉयलेटिंग द लॉज ऑफ गवर्नमेंट, बट यू आर ऑल्सो वॉयलेटिंग द सम मेजर सोशल ऑब्जेक्टिव, बिकॉज यू आर ब्रीदिंग इन द सेम एनवायरमेंट इन विच यू आर रिलीजिंग द कार्बन मोनोऑक्साइड और एनी ऑफ द टॉक्सिक गैसेस. You are drinking the water from same river in which you are releasing the toxics. So it is your responsibility, and when you'll follow such things, you'll also get appreciation, and these things will also help in the growth of your business. तो मैनेजमेंट को ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी चाहिए, चाहे वो ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव हो, चाहे वो सोशल ऑब्जेक्टिव हो. अब वॉट अबाउट पर्सनल ऑब्जेक्टिव. अब पर्सनल ऑब्जेक्टिव मीन्स Without human resources, your business doesn't stand a chance. Human resource नहीं है तो आपके business की standing possible ही नहीं है. तो very first thing that you'll have to take care of, you'll have to take care of the human resource of your firm. There are separate human resource department used to set up just to manage human resource of a firm.
अब उसका काम क्या है, उसका काम क्या है, टू मेंटेन अ हेल्दी एनवायरनमेंट इन विच एवरी एम्प्लॉय कुड ब्रीथ एंड वर्क, बिकॉज व्हेन एम्प्लॉय विल वर्क विद अ फ्री माइंड देन ही विल बी प्रोडक्टिव फॉर योर बिजनेस। जब वो फ्री माइंड से कम काम करेगा तभी आपको आउटकम अच्छा निकाल के देगा, और अगर वो आपको आउटकम निकाल के अच्छा दे रहा है तो बिलीव मी आपका बिजनेस का ग्राफ अपवर्ड्स ही होगा, लोअर्स नहीं हो सकता वो। एंड उसके बाद कंपेटिटिव सैलरी, एक बहुत बड़ी चीज़ आती है जो एम्प्लॉय शिफ्टिंग होती रहती है। आपने सुना है, आपकी फैमिली में भी होता रहता होगा कि एक एम्प्लॉय ने ज़्यादा सैलरी के लिए दूसरी कंपनी में चला गया। सो दैट इज़ द कंपेटिटिव सैलरी, यू विल हैव टू मार्क अप द सैलरी एज पर द डिमांड ऑफ द मार्केट एज पर देयर रिक्वायरमेंट। ऐसा नहीं है कि काम आप 10 लाख रुपए का ले रहे हैं, सैलरी आप उसके इक्वल भी नहीं दे रहे हैं। सैलरी का एक स्केल होना चाहिए से आपका वर्कर खुश रहे। अल्टीमेटली ऑल दिस थिंग लेड टू द हैप्पीनेस ऑफ योर ह्यूमन रिसोर्स, बिकॉज योर ह्यूमन रिसोर्स आर सेटिस्फाइड विद द फर्म देन डेफिनेटली दे विल बी प्रोडक्टिव फॉर योर बिजनेस। 11th में एक कोट मैंने बोला था, इन्वेस्ट इन रिलायंस बट वर्क फॉर टाटा। टाटा इज द ब्रांड, टाटा इज नॉट अ कंपनी, टाटा इज द ब्रांड इन विच पीपल वॉन्ट टू वर्क, बिकॉज टाटा अपने एम्प्लॉयज का जितना ध्यान रखता है ना उतना इंडिया में कोई भी फर्म नहीं रखता। अदर पॉइंट इज इन योर फर्म नॉट ओनली यू हैव टू प्रोवाइड कंपेटिटिव सैलरी बट नॉट ओनली यू हैव टू जस्ट मेंटेन गुड वर्किंग एनवायरमेंट, यू विल हैव टू टेक केयर ऑफ देयर ग्रोथ। सेम चीज़, आपको बिजनेस में ग्रोथ चाहिए थी, व्हेन वी लर्न अबाउट ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, आपको बिजनेस में ग्रोथ चाहिए थी। जब आपको बिजनेस में ग्रोथ चाहिए तो सामने वाला आपसे अपने एम्प्लॉयमेंट में ग्रोथ की उम्मीद क्यों ना करें। सो हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़े ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस, ऑब्जेक्टिव ऑफ बिजनेस सोशल ऑब्जेक्टिव हमने पढ़े, हमने ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव हमने पढ़ा, हमने पर्सनल ऑब्जेक्टिव पढ़ा। अब बात यह है कि ऑल दीज थ्री ऑब्जेक्टिव्स आर इंटरडिपेंडेंट टू ईच अदर। अब इंटरडिपेंडेंट टू ईच अदर कैसे हैं, तो एक एक पॉइंट में उठा के देख लेता हूँ। सबसे पहले सर्वाइवल, आपको मार्केट में सर्वाइव करना है बहुत लंबे टाइम के लिए, इसमें सर्वाइवल प्रॉफिट ग्रोथ तीन चीज़ दे रखी हैं। अब एक बात बताइए, आप एम्प्लॉयमेंट देंगे तो आपका नाम होगा, आपका एम्प्लॉय आपके लिए प्रोडक्टिव रहेगा। अब इसी के कोरिलेटेड में पॉइंट आ गया गुड सैलरी। अब सैलरी मिलेगी, आपने एम्प्लॉयमेंट दिया, आपने सोशल ऑब्जेक्टिव कंप्लीट किया, आपने उसको सैलरी दी, आपने पर्सनल ऑब्जेक्टिव कंप्लीट किया। अब जब वो वर्कर आपके लिए प्रोडक्टिव हो गया तो डेफिनेटली वो आपको प्रॉफिट अर्न करके देगा, एंड जब आप प्रॉफिट देंगे तो आपका सर्वाइव होगा, एंड प्रॉफिट आपका मैक्सिमाइज होता रहा तो आपकी ग्रोथ होती रहेगी। इस तरह से ये ऑब्जेक्टिव्स आर इंटरडिपेंडेंट टू ईच अदर। ऐसा नहीं है दैट आई एम गोइंग टू स्टार्ट माई बिजनेस ओनली विद द हेल्प ऑफ सोशल ऑब्जेक्टिव्स नीड और विद द हेल्प ऑफ ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव्स। नो, यू हैव टू टेक केयर ऑफ ऑल द थ्री ऑब्जेक्टिव्स ऑफ द मैनेजमेंट, दैट यू ऑल्सो हैव टू टेक केयर ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन ऑब्जेक्टिव, पर्सनल ऑब्जेक्टिव एंड द सोशल ऑब्जेक्टिव ऑल टुगेदर इन अ सिंगल टाइम। ठीक है, इज दैट क्लियर? आफ्टर दैट वी मूव टूवर्ड्स अ नेक्स्ट टॉपिक। अब इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट, भाई भैया जरूरत क्या है, क्यों मैनेजमेंट करें, क्यों एक्स्ट्रा पैसा डालें कि अलग से मैनेजर को वो हायर करें, क्यों भैया, लोग पागल हैं दुनिया में एमबीए कर रहे हैं। अब इसका भी रीज़न है, हमने ऑब्जेक्टिव पढ़ लिए, लेकिन इन ऑब्जेक्टिव्स को अचीव करने में हेल्प करते हैं आपके ये प्रोफेशनल्स, एंड वाई दे आर इम्पॉर्टेंट, देयर वुड बी सम पॉइंट ना दैट वाई द मैनेजर्स आर इम्पॉर्टेंट या वाई द मैनेजमेंट इज इम्पॉर्टेंट। सो दिस इम्पॉर्टेंसी वी आर गोइंग टू स्टडी अंडर दिस हेड, importance of management. So the very first thing, group goals. Ab group goals kaise, group goals means yesterday we talked about any of the business is the whatever the outcome we are getting from that particular firm, that is the collaborated effort of several departments. Main iPhone ki baat kar raha tha, 2008 mein Steve Jobs ne iPhone 1 launch kiya tha। तो सबसे पहला आईफोन के बारे में रिसर्च की गई, ठीक है, उस रिसर्च करके पहला आईफोन प्रोडक्शन किया गया होगा, जो कॉन्सेप्ट होगा आईफोन का, आईफोन प्रिपेयर हो गया, ठीक है, पहला हमारा रिसर्च डिपार्टमेंट आ गया, ठीक है। सेकंड, सिर्फ रिसर्चर के काम नहीं चलेगा, आपको उसे पेटेंट करवाना पड़ेगा,
कि कहीं कोई कंपनी आपका आपका जो डिज़ाइन है वो चोरी ना कर ले, लीगल डिपार्टमेंट। ठीक है, इतना काम हो गया। अब इसके बाद क्या है, आपको बंदे हायर करने पड़ेंगे जो आपकी प्रोडक्शन में क्या करेंगे, हेल्प करेंगे, एचआर डिपार्टमेंट। उसके बाद प्रोडक्शन तो लगाना पड़ेगा भैया, तो प्रोडक्शन प्रोडक्शन डिपार्टमेंट। उसके बाद मार्केटिंग करनी पड़ेगी प्रोडक्ट की, मार्केटिंग डिपार्टमेंट। अब इसके बावजूद भी सेल्स रिक्वायर्ड है, ठीक है, सेल्स डिपार्टमेंट। अब कितना सेल हो रहा है, कितना इनपुट है, कितना आउटपुट है, इन सारी चीज़ों को ध्यान कौन रखता है, आपका अकाउंटिंग डिपार्टमेंट। यानी कि एक आईफोन के बनने में 7 डिपार्टमेंट्स का कोलैबोरेटेड एफर्ट था। तो यही इस पॉइंट में दिया हुआ है कि द मेजर इम्पोर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट इज इट हेल्प्स यू टू अचीव द ग्रुप गोल्स। ऑल द 7 डिपार्टमेंट दैट आई हैव डिस्कस्ड प्रीवियसली, दे कोलैबोरेटेड विद ईच अदर, दे वर वर्किंग इन द कोऑर्डिनेशन ओनली विद अ गुड मैनेजमेंट। अगर मैनेजमेंट नहीं होता तो ये सारे डिपार्टमेंट कोलैबोरेटेडली फंक्शन नहीं कर पाते। तो मैनेजमेंट हेल्प्स यू टू अचीव द ग्रुप गोल, इट इज़ अ मेजर इंपॉर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट दैट इट हेल्प्स यू टू अचीव द कॉमन ऑब्जेक्टिव ऑफ एवरी सिंगल डिपार्टमेंट। आफ्टर दैट, मैनेजमेंट इज इम्पॉर्टेंट फॉर टू मेक योर ऑर्गेनाइजेशन, मेक योर इंस्टीट्यूशन डायनामिक। डायनामिक मैंने कल बताया था, डायनामिक का मतलब होता है कि समथिंग दैट इज कंटिन्यूसली मूवेबल, समथिंग दैट इज नॉट स्टैटिक। स्टैटिक डायनामिक एंटोनिम है एक दूसरे के, स्टैटिक का एंटोनिम डायनामिक, डायनामिक का एंटोनिम स्टैटिक। अब ये मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ डायनामिक का क्या मतलब है, कि यू विल हैव टू चेंज योर सेल्फ, यू विल हैव टू इवॉल्व योर सेल्फ एज पर द मार्केट। आपको इवॉल्व होना पड़ेगा। अब पहले के बच्चे नहीं इतना इंग्लिश विंग्लिश जानते थे, नहीं इतनी रिक्वायरमेंट थी उनकी, लेकिन आज आप लोग इंग्लिश क्यों बोलते हैं, आप लोग इंग्लिश को क्यों तवज्जो देते हैं, बिकॉज देयर इज नॉट सर्वाइवल। सो इफ यू वॉन्ट सर्वाइवल देन यू विल हैव टू बी डायनामिक इन नेचर। हम भी दिन भर नई चीज़ें सीखते हैं, हम भी दिन भर नई चीज़ें सीखते हैं, तो डेफिनेटली आपके बिजनेस को भी डायनामिक होना बहुत ज़रूरी है। एंड आपका बिजनेस डायनामिक होगा तभी आप मार्केट में सर्वाइव कर सकते हैं। एंड दैट डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन यू अचीव ओनली विद द हेल्प ऑफ मैनेजमेंट। तो मैनेजमेंट इज क्वाइट इंपॉर्टेंट फैक्टर फॉर टू क्रिएट योर ऑर्गेनाइजेशन अ डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन। मीन्स अ ऑर्गेनाइजेशन दैट चेंजेस, दैट इवॉल्व्स एज पर द कंडीशन ऑफ मार्केट, एज पर द रिक्वायरमेंट। जो एक लकीर का फकीर बन के नहीं रह जाए, जो अपने आप को मार्केट के अकॉर्डिंग इवॉल्व करता रहे, दैट इज द मीनिंग ऑफ डायनामिक ऑर्गेनाइजेशन। After that we come to the next slide. अब increase efficiency. Efficiency term का मतलब मैं आपको already discuss कर चुका हूँ, doing things rightly. यानी चीज़ों को सही तरीके से करना, सही चीज़ें करना नहीं, चीज़ों को सही तरीके से करना with maximum output from minimum resources. That is the meaning of efficiency. अब एफिशिएंसी कैसे पॉसिबल है, एफिशिएंसी इज पॉसिबल ओनली विद द हेल्प ऑफ मैनेजमेंट, बिकॉज द मैनेजमेंट डज द प्लानिंग। अब इसी बात पर मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ। एक बहुत बड़ी एडिबल ऑयल फैक्ट्री थी, ठीक है, ऑयल के बारे में आप जानते हैं सर। तो जो ऑयल के पीपे होते हैं, तो वो पीपे मेटल होता है एक रांगा, ठीक है, रागे के टाके से बंद होती है, यानी मेल्ट करते हैं उस मेटल को, फिर उस मेटल को मेल्ट करके क्या करते हैं, उसे टपकाते हैं, जिससे क्या होता है वो पीपा बंद हो जाता है। तो एक बार ओनर ने अपनी फैक्ट्री को विजिट किया, तो उसने ये देखा कि वर्कर्स जो थे वो 30 ड्रॉप्स का यूज़ कर रहे थे उस पीपे को बंद करने के लिए, ठीक है, जबकि पीपा आपका 25 ड्रॉप में भी बंद हो सकता था। उसने इस चीज़ को वहीं चेंज किया, वहाँ पे मैनेजमेंट को इम्प्रूव किया, प्रोडक्शन मैनेजर को बुलाया, उसे बताया एंड उसको गाइडलाइंस दी इस चीज़ के लिए। एंड बिलीव मानिए, जो नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर था उसमें उसका प्रॉफिट 15% हाइकअप हुआ। ये छोटी छोटी चीज़ें ही आपकी इफ़िशियंट होती हैं। बिजनेस का मतलब ये नहीं कि आप जस्ट काम कर लें, काम वो कर लें जो आपकी जेब पे भारी ना पड़े। तो मैनेजमेंट इज क्वाइट इम्पॉर्टेंट व्हेन इट कम्स टू द एफिशिएंसी ऑफ बिजनेस। वी हैव ऑलरेडी गॉन थ्रू अबाउट दिस थिंग दैट इज एलैबोरेटेड इन दिस स्लाइड, दैट इज द सोशल ऑब्जेक्टिव ऑफ
social objective of a business, and a business can achieve the social objective only with the help of management. So it is the objective of management as well as. So you, in the social objective, we take care of the society, we work for the society, and you can play a crucial role in the development of society when the management will be effective and good. Because when it comes to the development of society, then for the society, you develop good quality products and the services which are beneficial to them. You create employment, you reduce the cost of production, you work for them, you give them services, you give them choices, so they would be able to choose better options from the products. तो डेवलपमेंट ऑफ सोसाइटी के लिए भी मैनेजमेंट आपका बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है. इसके बाद जो नेक्स्ट है, दैट इज़ एनहेंस पर्सनल ऑब्जेक्टिव. पर्सनल ऑब्जेक्टिव मैं ऑलरेडी डिस्कस कर चुका हूँ कि आपकी सैलरी हो, गुड वर्किंग एनवायरनमेंट हो, एक बहुत अच्छा माहौल बना रहे हैं, आपको ग्रोथ मिले, एंड ऑल दीज थिंग्स आर पॉसिबल ओनली व्हेन द राइट मैनेजमेंट इज प्रोवाइडेड टू द फर्म. जब एक सही मैनेजमेंट मिलेगा तभी ये सारी चीज़ें पॉसिबल हो पाएंगी. विन द एबसेंस ऑफ गुड मैनेजमेंट इट इज़ नॉट क्वाइट पॉसिबल टू अचीव ऑल ऑफ द पॉइंट्स दैट वी हैव डिस्कस्ड इन द प्रीवियस स्लाइड्स. द नेक्स्ट टॉपिक इज नेचर ऑफ मैनेजमेंट. भैया है क्या मैनेजमेंट? हम तो बचपन से दो तीन सब्जेक्ट ही पढ़ते थे, आर्ट पढ़ते थे, साइंस पढ़ते थे, लैंग्वेज पढ़ते थे. अब वी आर कंपेयरिंग द मैनेजमेंट एज एन आर्ट, एज साइंस, एज अ प्रोफेशन. बिफोर गोइंग इनटू द डिटेल्स, पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि आर्ट क्या होती है, साइंस क्या होती है, प्रोफेशन क्या होता है. आर्ट इज समथिंग that requires creativity, skills and personal interest, and you achieve the perfection with the help of practice, and only if you are having the skill in that particular field. Science is something that works on the facts, that works on the data, on experimentation, means systematic study of any subject. Profession is something that requires a particular area of knowledge, expertise in particular area with a professional degree and practice. So let us evaluate management in terms of art, in terms of science, in terms of profession. So let us continue. Up the question is, management is art or not? First we'll have to take care of features of art. Art is personalized application, means personal skills are required, existence of theoretical knowledge. In art, theoretical knowledge is there. Hum raag ki baat kare, Tansen ke Deepak raag ki kahani kisne nahi suni? तानसेन ने दीपक राग गा के पानी में आग लगा दी, उसकी बेटी ने मेघ मल्हार गा करके उसको बुझा दिया था. तो उसके थियोरटिकल, उसकी बुक्स अवेलेबल हैं. मीन्स आर्ट की प्रॉपर नॉलेज आपके पास होती है. उसके बाद प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी. आर्ट रिक्वायर्स प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी. अब व्हाट वी आर गोइंग टू डू, वी आर गोइंग टू ईच एंड एवरी सिंगल फीचर, वी आर गोइंग टू एवेल्यूएट एवरी सिंगल फीचर इन द टर्म्स ऑफ मैनेजमेंट. अब मैनेजमेंट इज आर्ट और नॉट, वेरी फर्स्ट थिंग, यस मैनेजमेंट रिक्वायर्स पर्सनल स्किल. MBA इज नॉट द क्राइटेरिया ऑफ मैनेजमेंट. ऐसे कितने लोग हैं जो MBA की डिग्री लेके घूम रहे हैं बट दे आर नॉट अ गुड मैनेजर्स. बट कुछ बच्चे पैदा होते ही बहुत अच्छा मैनेजमेंट जानते हैं. एंड मैनेजमेंट पर्सनल स्किल रिक्वायरमेंट होता है. इन द मैनेजमेंट पर्सनल स्किल इज रिक्वायर्ड रादर देन द प्रोफेशनल डिग्री. मैनेजमेंट इज समथिंग दैट रन्स इन द ब्लड, दैट रन्स इन द माइंड. इट्स नॉट समथिंग दैट यू कैन लर्न इन सम क्लास. तो डेफिनेटली इस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर देखा जाए कि मैनेजमेंट इज द एप्लीकेशन ऑफ पर्सनल स्किल्स, योर पर्सनल स्किल्स आर रिक्वायर्ड इन टर्म्स ऑफ मैनेजमेंट. आफ्टर दैट प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी. यस, हाउ वी कैन स्किप दिस पॉइंट? आर्ट रिक्वायर्स प्रैक्टिस एंड क्रिएटिविटी एंड सो डज द मैनेजमेंट. आपको मैं खड़ा कर दूं, भैया ये पेन बेच के दिखा दो मुझे, एंड जब तक आपके पास ये थॉट नहीं होगा कि व्हाट यू आर गोइंग टू डू, आपके पास अपनी क्रिएटिविटी नहीं होगी, आपको अंदाज़ा नहीं होगा, तो आप मुझे वो पेन बेच नहीं पाएंगे.
That is what management needs. Practice and creativity. Without creativity, any person cannot be a good manager. You need to be so creative for to give a better outcome to your firm. आप जिस firm के लिए काम कर रहे हैं उसको आप outcome देंगे तो definitely आपकी creativity requirement है. तो yes, this factor of art is present in the management. Let us move to another slide. Theoretical knowledge. Yes, lot and lot of theoretical knowledge is available for management. देख लीजिए हम क्या पढ़ रहे हैं. हम मैनेजमेंट के प्रिंसिपल पढ़ रहे हैं, हम मैनेजमेंट के बारे में पढ़ रहे हैं. तो इस चीज़ के बारे में तो आई डोंट थिंक सो कि कोई क्वेरी होनी चाहिए कि मैनेजमेंट में थ्योरेटिकल नॉलेज प्रेजेंट है या नहीं, उसके प्रिंसिपल्स हैं या नहीं, उसका एवेल्यूशन है या नहीं. तो यस, विद द हेल्प ऑफ दीज थ्री पॉइंट्स वी डिक्लेयर दैट ऑल द फीचर्स ऑफ आर्ट इज प्रेजेंट एज द मैनेजमेंट. सो एक डेफिनेशन यही बनाते हैं अपनी. क्या डेफिनेशन बनाएंगे? मैनेजमेंट इज द आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन, या मैनेजमेंट इज द आर्ट ऑफ गेटिंग वर्क डन टू अचीव द गोल इफेक्टिवली एंड एफिशिएंटली. इस लैंग्वेज, इस डेफिनेशन को चाहें तो आप अपनी कॉपी में लिख सकते हैं. आई एम रिपीटिंग द डेफिनेशन अगेन. मैनेजमेंट इज एन आर्ट ऑफ गेटिंग थिंग्स डन फॉर टू अचीव द गोल इफेक्टिवली एंड efficiently. So let's move to another slide. Conclusion is given. Conclusion I've already given. After that comes the evaluation of management in terms of science, whether the management is science or not. So very first thing that I've already discussed, what science is. Science is the systematic body of knowledge. Science usually has the general truth, and science also has the general laws. A systematic body of knowledge means data is needed in science and that data is evaluated, that data is studied in the science. Data available रहता है, उस data को हम लोग study करते हैं. General truth, sun, the earth revolves around the sun. भाई general truth है, हमेशा सही रहेगा, उसको हम change नहीं कर सकते. या फिर two molecules of hydrogen, one molecule of oxygen makes water, ये भी general truth है, we cannot change this. आफ्टर दैट जनरल लॉज भी होते हैं भैया, न्यूटन फर्स्ट लॉ ऑफ मोशन. तो साइंस के कुछ फीचर्स ये हैं. अब वी आर गोइंग टू इवेल्युएट दीज फीचर्स ऑन द बेसिस ऑफ मैनेजमेंट बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन, यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी एंड सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज. अब सम एग्जाम्पल्स आर गिवन दैट आई हैव ऑलरेडी गिवन यू, सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज एंड एक्सपेरिमेंटेशन. तो अब क्वेश्चन इज मैनेजमेंट इज साइंस और नॉट. सो लेट अस सी, बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन एंड ऑब्जर्वेशन. साइंस इज समथिंग दैट बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंट्स. अब इन द मैनेजमेंट एक्सपेरिमेंट्स आर देयर, बट मैनेजमेंट डील्स विद एक्सपेरिमेंटेशन ऑन ह्यूमंस. सो वी कैन नॉट डिक्लेयर दैट एज द एग्जैक्ट साइंस. साइंस का क्या है, लेबरेट्स पे काम करेंगे, दीवार पे काम करेंगे, सन पे काम करेंगे, कुछ नहीं तो सेब फेंकेंगे, कुछ नहीं तो बंदर को लटका कर देखेंगे, कुछ ऐसी फालतू चीज़ हम करते रहेंगे. बट मैनेजमेंट इज समथिंग दैट डील्स विद द ह्यूमन बिहेवियर, एंड ह्यूमन बिहेवियर को आप स्टडी नहीं कर सकते. ह्यूमन बिहेवियर के बारे में कुछ भी प्रेडिक्शन आप नहीं कर सकते, बिकॉज ह्यूमन बिहेवियर चेंजेस फ्रॉम टाइम टू टाइम. ह्यूमन बिहेवियर के बारे में कोई भी प्रेडिक्शन करना इज नॉट गुड. सो दिस fact is not present in the management. This fact of science that based on experimentation observation is not completely present in science. The next point is universal applicability. अब universal applicability की बात क्या है? Universal applicability की बात यह है कि आप अर्थ में कहीं पर ले जाके किसी चीज़ को फेंक दो, वो अर्थ की तरफ ही जाएगी. Means gravitational pull. And small g की value all over the earth 9.8 meter per second square है. और कुछ छोड़ो, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन का एग्जांपल देखा था जो वाटर बनाते हैं. ऑल ओवर द वर्ल्ड में आप जहाँ बनाओगे, ऑल ओवर द यूनिवर्स में आप हाइड्रोजन ऑक्सीजन को जैसे मिलाओगे वो वाटर ही बन के देगा. लेकिन मैनेजमेंट के लॉस इस तरह से एडमेंट नहीं होते हैं. मैनेजमेंट के लॉस मार्केट के अकॉर्डिंग, ह्यूमन बिहेवियर के अकॉर्डिंग, टाइम के अकॉर्डिंग चेंज होते रहते हैं. अब एग्जाम्पल देख लोगे, कोरोना वायरस चल रहा है,
इस समय सारे मैनेजमेंट के लॉस दरे के दरे रह गए हैं, तो पता नहीं कौन किस रेट में क्या बेच रहा है। सोशल ऑब्जेक्टिव, ऑर्गेनाइजेशनल ऑब्जेक्टिव, पर्सनल ऑब्जेक्टिव सब खत्म हो गया। तो मैनेजमेंट चेंज होता रहता है, मैनेजमेंट इज समथिंग डायनामिक। बट साइंस के लॉज, अगर साइंस के लॉज की अगर मैं बात करूँ तो वो स्टैटिक रहते हैं, उनमें ज़्यादा कुछ चेंजेस नहीं होते। ठीक है, आफ्टर दैट सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज, यस मैनेजमेंट इज सिस्टमेटिक बॉडी ऑफ नॉलेज। हाउ? बिकॉज इन द मैनेजमेंट वी ऑल्सो हैव प्रिंसिपल्स लाइक साइंस। वी वर्क विद द हेल्प ऑफ मैनेजमेंट इन अ सिस्टमेटिक मैथड, एंड वी अप्लाई दोज प्रिंसिपल एंड वी गेट द रिजल्ट लाइक साइंस। तो ओनली वन क्वालिटी ऑफ साइंस इज देयर इन द मैनेजमेंट, एंड दैट क्वालिटी इज वॉट? सिस्टमाइज बॉडी ऑफ नॉलेज बेस्ड ऑन एक्सपेरिमेंटेशन इज नॉट कम्प्लीटली प्रेजेंट, बट वी कैन से इट इज पार्शली प्रेजेंट। यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी, मैनेजमेंट प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट डजेंट हैव द यूनिवर्सल एप्लीकेबिलिटी ऑल अराउंड द ग्लोब, सो वी कैन से मैनेजमेंट इज नॉट कम्प्लीट साइंस, मैनेजमेंट इज इन एग्जैक्ट साइंस, मैनेजमेंट इज सोशल साइंस एक्चुअली। इट deals with the social life of the human, so we can declare the management as the social science, soft science or flexible science, means that follows only some of the points of science, not completely, means management is partial science. Let's discuss the management in terms of profession, whether the management is profession or not. Okay, so let's move to the last topic of this slide. Management is profession or not? Profession, what is profession? Profession is something that requires the specialized knowledge in some particular area. Doctors हैं, CA हैं, accountants हैं, bankers हैं, इनको क्या है, एक पर्टिकुलर फील्ड में एक डिग्री की रिक्वायरमेंट है, एक सर्टिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, इनके प्रैक्टिस सर्टिफिकेशन की रिक्वायरमेंट है, वो होता है आपका प्रोफेशन। एग्जाम्पल्स आर गिविन, लॉयर्स हैं, डॉक्टर्स हैं। अब व्हाट आर द फीचर्स प्रोफेशन? द फीचर ऑफ प्रोफेशन इज सर्विस मोटिव, वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज, एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट, एसोसिएशन ऑफ प्रोफेशन प्रोफेशनल एंड रेस्ट्रिक्टेड एंट्री। सो लेट अस इवेल्यूएट द मैनेजमेंट ऑन दीज फीचर्स ऑफ प्रोफेशन वन बाय वन। द वेरी फर्स्ट इज सर्विस मोटिव। अब व्हाट इज सर्विस मोटिव? द बेसिक मोटिव इज टू सर्व देयर क्लाइंट। Whether we talk about lawyer, whether we talk about doctors, whether we talk about accountants, the main motive apart from making the money is serve their client and work for them and to exist in the market for a longer time by giving them better services. So service motive ek bahut bada part hai. And let me talk about the profession. After that, professions are well-defined body of knowledge. Ab, what is the well-defined body of knowledge? वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज मीन्स कि एनी प्रोफेशन इफ वील बी टॉकिंग अबाउट दैट रिक्वायर्स द स्पेशल सर्टिफिकेशन, यानी कि एक बहुत ब्रॉड एरिया होता है हर प्रोफेशन का, उस ब्रॉड एरिया से जाकर के ही आप उस प्रोफेशन में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, तो प्रोफेशन आर वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज, चाहे वो डॉक्टर हो तो डॉक्टर की अपनी एक दुनिया है, CA की अपनी एक दुनिया है, लॉयर की अपनी एक दुनिया है। नेक्स्ट इज एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट। अब एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट का क्या मीन है? अब मैनेजमेंट में तो नहीं, बट आप लॉयर्स की बात करें तो लॉयर्स को ऑल ओवर द इंडिया देर इज पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन दैट कंट्रोल्स द लॉयर इन इंडिया, दैट इज BCI, बार काउंसिल ऑफ इंडिया। डॉक्टर्स को कंट्रोल करने वाला है IIMA, IIMA इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल एसोसिएशन। आफ्टर दैट ICAI, इंडियन चार्टर्ड अकाउंटेंट इंस्टीट्यूट, ICA भी जिसको बोलते हैं, इंस्टीट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटेंट, ICA। सो इनका क्या है, इन प्रोफेशंस को कंट्रोल करने का काम इन पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के पास है, और इन ऑर्गेनाइजेशन ने इनका कोड ऑफ कंडक्ट ऑलरेडी डिक्लेयर करके रखा है, एंड दे कैन नॉट गो फार फ्रॉम देयर कोड ऑफ कंडक्ट। यानी कि ये उस प्रोफेशन में है तो उनको उस कोड ऑफ कंडक्ट को फॉलो करना ही पड़ेगा। आफ्टर दैट एसोसिएशन ऑफ प्रोफेशनल्स,
अब व्हाट इज द मीनिंग ऑफ एसोसिएशन ऑफ प्रोफेशनल मीन्स फॉर टू बी द डॉक्टर फॉर टू बी द लॉयर फॉर टू बी द सीए यू नीड अ पर्टिकुलर सर्टिफिकेशन विदाउट दैट सर्टिफिकेशन ऑफ प्रैक्टिस विदाउट द सर्टिफिकेशन ऑफ परमिशन यू कैन नॉट स्टार्ट योर प्रोफेशन उस प्रोफेशन के लिए आपका क्या है सर्टिफिकेशन नीडेड है प्रैक्टिस रिक्वायरमेंट है तो आपको प्रोफेशनल हेल्प की रिक्वायरमेंट है यानी कि एक डॉक्टर ही आपको ये सर्टिफिकेट देगा यस यू आर रेडी फॉर प्रैक्टिस या फिर उस प्रैक्टिस से ही आप जाएंगे सीए बनने का प्रोसेस आपको पता होगा पहले जब सीपीटी क्लियर होता है उसके बाद आईपीसीसी स्टेप होता है स्टूडेंट्स आईपीसीसी से ही प्रैक्टिस करना स्टार्ट कर देते हैं यानी कि जब तक उनका 4-5 साल में सीए क्लियर होगा तब तक उनका 4-5 साल की प्रैक्टिस हो जाएगी सेम विद डॉक्टर्स एंड सेम विद lawyers restricted entry you cannot enter in the profession of doctors without MBBS degree मैं MBA वाले को बोल दूं जा जाके इलाज कर ले वो कर सकता है नहीं मैं BA वाले को बोल दूं जा जाके केस लड़ ले नहीं मैं किसी BTech वाले को बोल दूं जा भैया जा तू उसका अकाउंट हैंडल कर ले नहीं तो रेस्ट्रिक्टेड एंट्री का मतलब है आपको एक पर्टिकुलर एजुकेशन डिग्री की रिक्वायरमेंट है टू अंडरगो दैट प्रोफेशन विदाउट द हेल्प ऑफ दैट पर्टिकुलर डिग्री यू आर नॉट अलाउड टू प्रैक्टिस दैट पर्टिकुलर प्रोफेशन या फिर और टू अडेप्ट दैट प्रोफेशन एज द इकोनॉमिक एक्टिविटी आपको उस चीज़ के लिए एक पर्टिकुलर डिग्री चाहिए सर्टिफिकेट चाहिए अब हम इसके हर फीचर को एवेल्यूएट करेंगे इन टर्म्स ऑफ मैनेजमेंट वेदर द मैनेजमेंट इज प्रोफेशन और नॉट ठीक है अब मैनेजमेंट क्या है मैनेजमेंट हैज बीन अ प्रोफेशन पहले इतना नहीं था बट आज की डेट में मैनेजर्स भी स्मार्ट हो गए हैं मैनेजमेंट यू कैन नॉट थिंक अबाउट बीइंग अ मैनेजर अनलेस यू आर होल्डिंग द MBA डिग्री सो इवेल्युएट दीज फीचर्स इन टर्म्स ऑफ मैनेजमेंट ऑल द प्रोफेशन आर बेस्ड ऑन वेल डिफाइंड बॉडी ऑफ नॉलेज ठीक है एंड दैट कैन बी एक्वायर्ड थ्रू इंस्ट्रक्शन अब लेकिन बट फॉर द मैनेजमेंट इट इज़ नॉट कंपल्सरी मैनेजमेंट में प्रैक्टिस जो है वो कंपल्सरी नहीं है मैनेजमेंट में आपको कोई ज़रूरी नहीं है एक पर्टिकुलर डिग्री ही आपके पास हो ठीक है इट्स नॉट ऑब्लिगेटरी फॉर रजिस्ट्रेशन आपको वो आप कोर्स करें ना करें आप उस क्राइटेरिया के थ्रू जाएं ना जाएं ठीक है लेकिन स्टिल यू कैन बी द मैनेजर बिकॉज मैनेजमेंट इज समथिंग दैट रिक्वायर्स पर्सनल स्किल अब मैनेजमेंट इज नॉट सब्जेक्ट टू एनी फॉर्मल कोड ऑफ कंडक्ट एक्चुअली द ऑर्गेनाइजेशन इज देयर ऑल इंडिया मैनेजर्स एसोसिएशन बट टिल नाउ It was not considered that management is something that has to go under the code of conduct of any organization. Because management क्या है वो change होता है time to time, condition के according और हर जगह की condition, हर state की condition, हर situation एक जैसी नहीं होती तो उसके लिए code of conduct बनाना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है उसके बाद educational qualification, management की कोई educational qualification अब तक तो नहीं थी अब तक तो नहीं थी कितने सारे बिजनेसमैन हुए हैं सीईओ हुए हैं विदाउट द मैनेजर्स दे आर हैंडलिंग द बिजनेस इन अ वेरी गुड मैनर तो अब तक ऐसा कुछ नहीं समझा जाता था कि मैनेजर्स को भी एक एजुकेशनल क्वालिफिकेशन या पर्टिकुलर डिग्री चाहिए ठीक है तो ये वाला पॉइंट भी इसमें प्रेजेंट नहीं है प्रॉफिट मोटिव अब सर्विस मोटिव में हम इसको नहीं रख सकते पहला जो पॉइंट था सर्विस मोटिव दैट प्रोफेशन इज फॉर सर्विस ऑफ क्लाइंट्स But the management work only for the organizational objectives. आपके उन ऑब्जेक्टिव में आपका सर्विस मोटिव नहीं आता है ठीक है तो मैनेजमेंट आपका प्रॉफिट के लिए काम करता है मैनेजमेंट आपका सर्विस के लिए काम नहीं करता तो ये वाला पॉइंट भी आपका मैनेजमेंट में प्रेजेंट नहीं है सर्विस मोटिव इज नॉट प्रेजेंट इन द मैनेजमेंट अब क्वेश्चन इज मैनेजमेंट इज बिकमिंग द प्रोफेशन और नॉट ये चीज़ मैंने आपको अभी पिछले कुछ स्लाइड्स के डिस्कशन में बताई थी कि अब मैनेजमेंट के सिनारियो जो थे वो चेंज होते जा रहे हैं बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं वो मैनेजर्स को हायर कर रही हैं ऑन द बेसिस ऑफ देयर क्वालिफिकेशन ऑन द बेसिस ऑफ देयर प्रैक्टिस ऑन द बेसिस ऑफ देयर पर्टिकुलर डिग्री इन द मैनेजमेंट तो यस मैनेजमेंट इज बिकमिंग अ प्रोफेशन
ठीक है, एंड दिस कैन बी सीन इन इमर्जिंग ट्रेंड्स ऑफ बिजनेस. आप चेक कर सकते हैं आज की डेट में बिजनेस के सिनेरियो जो हैं वो चेंज हो गए हैं, एंड दे वांट प्रोफेशनल मैनेजर टू कंटिन्यू देयर बिजनेस एक्टिविटी. ठीक है, तो व्हाट वी हैव गॉन थ्रू इन दीज स्लाइड्स, वी स्टडीड अबाउट द इम्पोर्टेंस ऑफ मैनेजमेंट, we studied about the objectives of management, and we studied about the nature of management, whether the management is science, whether the management is art, or whether the management is profession. So management is an art, all the qualities of art present in management. Management is partially science, not exact science, and management is not completely a profession, but it is turning towards a profession. That day is not far when the management will be declared as the fully fledged profession, like the doctors, like the managers. Thank you, students. Stay tuned to my videos for the next part of this chapter. Any other queries you can ask in the WhatsApp group. I'll be waiting for queries. Thank you.